Myself, Professor Dr. Deepak Singh, Allied Science Specialist. हार्ट साउंड, हार्ट साउंड क्या है, इसका क्या इम्पोर्टेंस है और इसको हम कैसे पहचानेंगे। सबसे पहली बात है, ये हार्ट साउंड क्या है। जैसा कि आप इस स्ट्रक्चर में देख रहे हैं, हार्ट में कुछ भाल्व होता है। हार्ट के अंदर ऐसे हार्ट में दो भाल्व हार्ट के अंदर होता है और दो भाल्व होता है एरोटा में। तो भाल्व क्या होता है पहले देख लेते हैं। तो भाल्व एक डोर के जैसा होता है, दरवाजा के जैसा। भाल्व का काम क्या होता है, यूनिडायरेक्शनल मूवमेंट ऑफ ब्लड, यानी ब्लड को एक डायरेक्शन में मूव कराता है। अब इसी मूवमेंट के समय एक साउंड बन जाता है जिसको हम हार्ट साउंड बोलते हैं। बड़ी गौर से देखिएगा, जैसे यहाँ पर देखते हैं, ये ऊपर वाला को यहाँ के एट्रियम बोलते हैं, ये वेंट्रिकल होता है। यहाँ एट्रियम है, ये वेंट्रिकल है। तो एट्रियम और वेंट्रिकल के बीच में भाल्व होता है ना। तो ये भाल्व यहाँ भी होता है भाल्व। ये भाल्व का काम क्या होता है कि जो एट्रियम के ब्लड को वेंट्रिकल में तो आने देता है, लेकिन वेंट्रिकल के ब्लड को फिर से एट्रियम में जाने नहीं देता है। इसका मतलब कि इसका काम क्या होगा, यूनिडायरेक्शनल मूवमेंट ऑफ ब्लड। तो ब्लड को इधर से इधर आने देता है, एट्रियम से वेंट्रिकल में आने देता है। लेकिन ब्लड को जब रोकता है ना भाल्व, ब्लड को जब रोकता है भाल्व ऊपर जाने से मतलब कि उल्टा, तो उल्टा जाने से रोकने के समय एक ब्लड के द्वारा भाल्व पे एक प्रेशर लगता है, भाल्व बंद होता है। और जब भाल्व बंद होता है तो ब्लड एक धक्का प्रोड्यूस करता है वहां पे, इसी कारण से एक साउंड बनता है जिसको हम हार्ट साउंड बोलते हैं। सेम इसी तरह से होता है यहाँ पे भी। ये क्या है ना, एरोटा है। तो जब ये जो भाल्व है, ये ब्लड को इधर आने से रोकता है। तो ब्लड को इधर आने से रोकता है, जब आने से रोकता है उस समय क्या होता है ना, ये भाल्व और ब्लड के बीच में एक फोर्स लगता है। इसी फोर्स के समय एक साउंड बनता है जिसको हम हार्ट साउंड बोलते हैं। तो हार्ट साउंड पहली बात है कि भाल्व क्या हुआ। तो भाल्व एक कस्प है, एक फ्लैप है, जो कि हार्ट में और एरोटा में मिलता है। क्यों रहता है कि ब्लड को रिवर्स बैक होने से रोकता है। किस समय रोकता है, जिस समय हार्ट सिस्टोल और डायस्टोल होता है, उस समय ब्लड के मूवमेंट को एक कंट्रोल करने का काम करता है भाल्व। यह उल्टा ब्लड को मूव होने नहीं देता है। यही ब्लड जब उल्टा बैक होता है ना, उस समय एक फोर्स लगता है और उसी समय एक आवाज निकलता है जिसको हम हार्ट साउंड बोलते हैं। इससे पहले यह जानना होगा ये भाल्व कितने तरह के होते हैं। ये भाल्व दो तरह का होता है, याद रखना होगा। एक भाल्व जो होता है जिसको हम एवी भाल्व कहते हैं। एवी भाल्व का मतलब होता है एट्रियोवेंट्रिकुलर भाल्व। एट्रियम वेंट्रिकुलर भाल्व मतलब कि एट्रियम और वेंट्रिकल के बीच में जो भाल्व होता है उसको हम बोलते हैं एवी भाल्व बोलते हैं। यानी एट्रियम और वेंट्रिकल के बीच के भाल्व को भाल्व बोलते हैं। ये एवी भाल्व जो होता है दो तरह का होता है। एक होता है ट्राइकस्पिड भाल्व, एक होता है बाइकस्पिड भाल्व। ट्राइकस्पिड मतलब तीन कस्प होता है। तो राइट हार्ट में होता है ट्राइकस्पिड भाल्व और लेफ्ट हार्ट में होता है बाइकस्पिड भाल्व। बाइकस्पिड भाल्व का स्ट्रक्चर कुछ माइट्रल कैप के जैसा होता है। एक कैप टोपी का नाम होता है, उसी के नाम पर पड़ा है। इसको माइट्रल भाल्व कहते हैं। बाइकस्पिड भाल्व का दूसरा नाम क्या है, मिट्रल भाल्व कहते हैं। मिट्रल भाल्व। ये हो गया मेरा एवी भाल्व, एट्रियोवेंट्रिकुलर भाल्व। ये दोनों भाल्व ओपन कब होता है, जिस समय वेंट्रिकल डायस्टोल होता है उस समय ये ओपन होता है। और जिस समय वेंट्रिकल सिस्टोल होता है उस समय दोनों एवी भाल्व एक साथ बंद हो जाते हैं। याद रखना होगा, लेफ्ट वेंट्रिकल के राइट या लेफ्ट दोनों के साथ, ये दोनों वेंट्रिकल एक साथ सिस्टोल होता है, एक साथ डायस्टोल होता है। याद रखना है, वेंट्रिकल एक साथ सिस्टोल, एक साथ डायस्टोल। सिस्टोल के समय एवी भाल्व बंद हो जाता है और डायस्टोल के समय एवी भाल्व खुल जाता है। उसी तरह से दूसरा तरह का भाल्व होता है सेमिलुनर भाल्व। सेमिलुनर भाल्व कहाँ पे होता है, एरोटा में और पलोरी आर्टरी में। ये जो देख रहे हैं लेफ्ट वेंट्रिकल से निकला हुआ है ऐसे, इसको एरोटा बोलते हैं। और जो राइट वेंट्रिकल से निकलता है इसको पलोरी आर्टरी बोलते हैं। तो दोनों जगह यहाँ पे क्या होता है, सेमिलुनर यानी कि अर्धचंद्राकार भाल्व होता है। इसको हम सेमिलुनर भाल्व बोलते हैं। तो सेमिलुनर भाल्व कहाँ पे होता है,
एरोटा एंड पल्मोनरी आर्टरी में होता है। ये दो तरह के होते हैं सिग्नल भाल्व, एक होता है ऑर्टिक भाल्व, एक होता है पल्मोनरी भाल्व। ऑर्टिक भाल्व जो होता है वह एरोटा में होता है और पल्मोनरी भाल्व पल्मोनरी आर्टरी में होता है। इस तरह से यह दो भाल्व हो गया सिग्नल भाल्व और दो भाल्व हो गया एवी भाल्व। टोटल मिला के 4 भाल्व होते हैं, 2 हार्ट में और 2 वेसल्स में होता है। याद रखना होगा, 2 वेसल्स में और 2 हार्ट में। अब बात करते हैं साउंड की तरफ। अभी हम एक बात बताए थे आपको, ये साउंड कैसे डेवलप होता है। साउंड डेवलप होता है भाल्व के क्लोज होते समय ब्लड एक प्रेशर क्रिएट करता है भाल्व पर, उसी समय एक साउंड बनता है जिसको हम बोलते हैं हार्ट साउंड बोलते हैं। आइए, हार्ट में 2 वेराइटीज के साउंड होते हैं, एक होता है ऑडिबल साउंड, एक होता है नॉन ऑडिबल साउंड। ऑडिबल साउंड का मतलब होता है जिसको हम एनी टाइम कभी भी सुन सकते हैं, जिसको हम ऑडिबल साउंड बोलते हैं। नॉन ऑडिबल साउंड जो कि किसी कंडीशन में मिलता है उसको हम बोलते हैं नॉन ऑडिबल साउंड बोलते हैं। आइए, ऑडिबल साउंड जो होता है वो 2 तरह के होते हैं, फर्स्ट हार्ट साउंड एंड सेकेंड हार्ट साउंड। फर्स्ट हार्ट साउंड किसको बोलते हैं, फर्स्ट हार्ट साउंड यानी फर्स्ट हार्ट साउंड एवी भाल्व, दोनों एवी भाल्व एक साथ बंद होता है, एक साथ खुलता है। दोनों जब खुलते समय कोई साउंड नहीं बनता है, ये क्लोज होते समय साउंड बनता है। तो एवी भाल्व के क्लोज होते समय, एवी भाल्व के क्लोज होते समय क्लोज क्यों होता है, वेंट्रिकल के सिस्टोल के समय। वेंट्रिकल के सिस्टोल के समय एवी भाल्व क्लोज होता है। ध्यान देना गौर से, वेंट्रिकल का सिस्टोल, एवी भाल्व क्लोज, फर्स्ट हार्ट साउंड लब। ये बात पे ध्यान देना होगा कि वेंट्रिकल के सिस्टोल में एवी भाल्व क्लोज होता है, इसको क्या बोलते हैं, फर्स्ट हार्ट साउंड। नेचर कैसा होता है, लब। अब एक एक करके बात करते हैं, देखिए एक एक करके बात करना है। पहले है फर्स्ट हार्ट साउंड। फर्स्ट हार्ट साउंड क्या बोले हैं, क्या बोले हैं, वेंट्रिकल सिस्टोल, वेंट्रिकल सिस्टोल। दूसरा क्या बोला है, एवी भाल्व क्लोज, एवी भाल्व क्लोज। तीसरा क्या बोल रहे हैं, नेचर होता है लब, क्या होता है, लब। चौथी बात है, इस समय वेंट्रिकल का प्रेशर कितना होता है, 120 mmHg। वेंट्रिकल का प्रेशर 120 mmHg। चौथी बात है, ये सुनाई कहां पड़ेगा, ये सुनाई पड़ेगा आपको, यहां देख रहे हैं ना, यहां मिला आपको ट्राइकस्पिड एरिया और बाइकस्पिड एरिया। ट्राइकस्पिड एरिया, बाइकस्पिड एरिया जो फिफ्थ रिब्स और फोर्थ और फिफ्थ रिब्स के इंटरकोस्टल मिलता है उसको क्या बोलते हैं, ट्राइकस्पिड एरिया, बाइकस्पिड एरिया। यहां भी ध्यान देना होगा कहां मिलता है, फर्स्ट हार्ट साउंड, ट्राइकस्पिड एरिया है, बाइकस्पिड एरिया। अब बात करते हैं इसका टाइम कितना होता है। इसमें टाइम होता है 0.10 से लेकर 0.17 सेकेंड, इतना समय लगता है इस साउंड को बनने में, 0.10 से 0.17 सेकेंड। और इसकी फ्रीक्वेंसी कितना होता है, फ्रीक्वेंसी 25 से लेकर 45 हर्ट्ज। फ्रीक्वेंसी इसका होता है 25 से लेकर 45 हर्ट्ज। सब बात समझ में आ गया। चेस्ट में हम लोग स्टेथोस्कोप से हम लोग कहाँ पे सुनते हैं, ट्राइकस्पिड एरिया में और बाइकस्पिड एरिया में। ट्राइकस्पिड एरिया कहाँ पे होता है, स्टर्नम्स के जस्ट राइट साइड में, 5वें इंटरकोस्टल में। और आपको जो बाइकस्पिड कहाँ मिलता है, लेफ्ट में जस्ट बगल में आपका 5th इंटरकोस्टल एरिया में। तो ये आपका हो गया फर्स्ट हार्ट साउंड। अब हम लोग बात करते हैं सेकेंड हार्ट साउंड। सेकेंड हार्ट साउंड देख लेते हैं। सेकेंड हार्ट साउंड कहां से बनता है, सेकेंड हार्ट साउंड सबसे पहला सेमिलुनर भाल्व के क्लोज के समय। पहले देखिए, पहला है कहां से बनता है, सेमिलुनर भाल्व से बनता है। दोनों सेमिलुनर भाल्व एक साथ बंद खुलता है, एक साथ बंद होता है। दूसरी पॉइंट, किस समय, वेंट्रिकल के डायस्टोल के समय। वेंट्रिकल के डायस्टोल के समय, ये वेंट्रिकल के डायस्टोल के समय बनता है। ये कौन सा, सेमिलुनर भाल्व। क्या बोलते हैं इसको, हार्ट साउंड सेकेंड, हार्ट साउंड सेकेंड। नेचर कैसा होता है, डब, नेचर होता है डब। इस समय वेंट्रिकल का प्रेशर 0 होता है और आरटी में प्रेशर 80 होता है। याद रखना होगा, वेंट्रिकल का प्रेशर इस समय 0 बट आरटी का प्रेशर 80 mm होता है। याद रखना होगा इस चीज को। यहां तक तो समझ में आ गया। अगला, सुनेंगे कहां से, इसको सुनते हैं थर्ड रिब्स में या फोर्थ इंटरकोस्टल में। उसको बोलते हैं, जो थर्ड रिब्स में
जो राइट साइड की तरफ होता है उसको बोलते हैं ऑर्टिक भाल्व, और जो लेफ्ट की तरफ होता है उसको बोलते हैं पल्मोनरी भाल्व, क्योंकि उल्टा होता है, क्रॉस जाता है। देखिए यहाँ पे यह क्रॉस हो रही है ना, यह क्रॉस हो रही है, तो इधर सुनेंगे आप ऑर्टिक, इधर सुनेंगे पल्मोनरी। तो यानी कि स्टेथोस्कोप को जब यहाँ पे रखते हैं तो यहाँ पे आपको क्या मिलेगा, सेकंड हार्ट साउंड आपको सुनाई पड़ेगा, याद रखना होगा। फर्स्ट हार्ट साउंड यहाँ पे सुनाई पड़ेगा और सेकंड हार्ट साउंड यहाँ पे सुनाई पड़ेगा, याद रखना इस चीज को। तो सेकंड हार्ट साउंड सुनने के लिए हमको वहां रखना पड़ेगा, कहाँ पे, ऑर्टिक एरिया में और पल्मोनरी एरिया में। और अब बात करते हैं इसके टाइम पे। इसका टाइम कितना होता है, इसका टाइम होता है 0.10 से लेकर 0.14 सेकेंड, 0.10 से लेकर 0.14 सेकेंड टाइम होता है। और इसका फ्रीक्वेंसी जो होता है, फ्रीक्वेंसी 50 हर्ट्ज होता है, 50 हर्ट्ज इसका फ्रीक्वेंसी होता है, याद रखना होगा इस चीज को। और कहाँ सुनेंगे, चेस्ट पे, कहाँ सुनेंगे हम लोग, थर्ड रिब्स पे सुनेंगे। कैसा सुनाई पड़ेगा, डब। तो ये हो गया मेरा सेकंड हार्ट साउंड हो गया। अब हम लोग बात करते हैं थर्ड हार्ट साउंड। अब हाँ, थर्ड नहीं, ये हम लोग नॉन ऑडिबल होता है ना, नॉन ऑडिबल, दूसरा में नॉन ऑडिबल। नॉन ऑडिबल में 2 हार्ट साउंड होता है, एक थर्ड एंड एक फोर्थ, याद रखना होगा। नॉन ऑडिबल हार्ट साउंड थर्ड एंड फोर्थ होता है। यह थर्ड एंड फोर्थ हार्ट साउंड नॉर्मल में ऑडिबल ऐसे नहीं होता है, ऐसे कभी जब मिलता है, कभी कभी बच्चों में मिलेगा और एथलीट्स में मिलता है, लेकिन ऐसे नॉर्मल कंडीशन में कभी नहीं मिलता है। ये कब मिलता है आगे बताने वाले हैं इसको हम लोग, डी केस में कब मिलता है। सबसे पहले थर्ड हार्ट साउंड कैसे बनता है। थर्ड हार्ट साउंड होता है HS थर्ड। ये कहां से बनता है, ये बनता है वेंट्रिकल के वाल से। कहां बनता है, फ्रॉम वेंट्रिकल वाल, वेंट्रिकल के वाल से बनता है, याद रखना होगा। वेंट्रिकल के वाल से बनता है, कब बनता है, ड्यूरिंग, जिस समय ये ब्लड फिलिंग होता है ना, तो ब्लड के फिलिंग के समय, यानी कि वेंट्रिकल डायस्टोल के समय, वेंट्रिकल डायस्टोल के समय, कब, जब ब्लड फिलिंग होता है उस समय इसके वाल में वाइब्रेशन होता है, जिसको हम लोग बोलते हैं थर्ड हार्ट साउंड। नेचर कैसा होता है, टिक, नेचर होता है टिक, टिक जैसा साउंड आता है इसमें, यानी लव डब टिक, लव डब टिक, ऐसा साउंड मिलेगा इसमें। अब बात करते हैं इसका कि इस समय नेचर समझ गया। इसका जो साइट कहाँ पे होगा, इसका साइट होगा आपको चौथे रिब्स के अंदर, तीसरे चौथे रिब्स के बीच में इसको सुनते हैं, चौथे और तीसरे चौथे रिब्स के बीच में इसको सुनते हैं। अब बात करते हैं लोग, इसका टाइम कितना होता है। इसका टाइम, इस साउंड का, इस जो साउंड होता है इसका टाइम होता है 0.07 से लेकर 0.10 सेकेंड, यानी 0.07 से 0.1 सेकेंड इसका क्या होता है, इसका टाइम होता है। अब बात करते हैं इसका हम लोग फ्रीक्वेंसी। फ्रीक्वेंसी इसका कितना होता है, इसका फ्रीक्वेंसी होता है 1 से लेकर के 6 हर्ट्ज, 1 to 6 हर्ट्ज, बहुत कम फ्रीक्वेंसी होता है। और साउंड समझ में आ गया। अब हो गया मेरा चौथा हार्ट साउंड, फोर्थ हार्ट साउंड। अच्छा, ये कब सुनाई पड़ता है, ये सुनाई पड़ता है जब वेंट्रिकल का वाल पे प्रॉब्लम होता है, मायोकार्डियल इंफार्क्शन में, हार्ट अटैक में, या फिर इस्चेमिक हार्ट डिजीज में, एंजाइना पेक्टोरिस में, ये सब में आपको थर्ड हार्ट साउंड आपको सुनाई पड़ते हैं। अब आते हैं HS4, फोर्थ हार्ट साउंड। ये कहाँ से बनता है, एट्रियम के वाल से बनता है, एट्रियम वाल से, है ना, एट्रियम के वाल से बनता है। कब बनता है ये, ड्यूरिंग एट्रियम सिस्टोल के समय, एट्रियम सिस्टोल, एट्रियम सिस्टोल के समय बनता है, जब एट्रियम वाइब्रेट करता है ना वाल, उस समय बनता है ये साउंड। और इसका नेचर कैसा होता है, टैग होता है, यानी लबडब टैग, लबडब टैग, इस तरह साउंड बनता है ये। और अगला होता है इसका टाइम। इसका टाइम होता है इसका 0.02 से लेकर 0.04 सेकेंड टाइम होता है, 0.02 से 0.04 सेकेंड। और इसका जो फ्रीक्वेंसी होता है, फ्रीक्वेंसी इसका होता है 1 से लेकर 4 हर्ट्ज, इसका फ्रीक्वेंसी 1 to 4 हर्ट्ज। इस तरह से ये हार्ट साउंड बनता है। और इसका ये मिलता कब है, ये जब एट्रियम का वाल डैमेज होता है उस समय, ऐसे नोड जब उसे ब्लॉक होता है उस समय, या फिर जब बॉडी में इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस हो जाते हैं उस समय यह मिलता है। तो इस तरह से आपका जो टैग साउंड होता है, तो इस तरह से आपका हार्ट साउंड मिला आपको। ये 4 तरह का साउंड होता है, 2 नॉर्मल साउंड होता है, 2 अबनॉर्मल साउंड होता है,
नॉर्मल को फर्स्ट और सेकंड हार्ट साउंड बोलते हैं, और नॉर्मल को थर्ड और फोर्थ हार्ट साउंड बोलते हैं। ये था आपका हार्ट साउंड के बारे में। अब बाकी बातें चलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।